यह है नॉइस कलर फिट आइकॉन 2 स्मार्ट वॉच। एंड बिल्ड क्वालिटी की बात करें तो काफ़ी अच्छी है, देर तक पहनने के बाद भी कंफर्टेबल फील रहेगा। और डिस्प्ले की बात करें तो 1.8 इंच एमुलेटर डिस्प्ले है। एंड आप सेटिंग में जाकर वॉच फेस के अंदर डिस्प्ले वॉलपेपर भी चेंज कर सकते हैं। और आपको ये स्मार्ट वॉच का अनबॉक्सिंग वीडियो देखना हो तो कमेंट बॉक्स में लिंक है, जाकर देख सकते हैं।